पाते पन अंदा पे ते जैनी वजह कने असा ट्रैक्टर सड़वा के ते बंधू दी अस्सलामुअलैकुम। मैं मोहम्मद दानिश तुसा मेरा यूट्यूब चैनल दे देखो सराइकी विलाग। मैं अल्लाह दे करम नाल ते फजल नाल ठीक उम्मीद करना तुसा भी ठीक हो। आज की वीडियो शुरू करने तो पहले सारे चैनल को सब्सक्राइब कर गिनो तो वल करने आज की मज़ेदार वीडियो शुरू। तुसा सोचने पसो आज बाइक पे किदे ना पे आज बाइक पे जुलते पे हैं काट बनवान ते शार रखना सौदे सूद गिनन ते वल भी उमें खराब रहे तो दें तो कुके दसिया से ना राह कहनी अभी वल भी हुण भी वल्ले वगैरह मार के ते वदे हैं जुलते पे हैं शार सौदे वगैरह भी गिनते हैं ते कटिंग वगैरह भी करवाने हैं। ये देखो ना पीछे में लगते जिमें बाहर ही जुलते पे हैं। कीचड़ तो मेरा पैर भी कीचड़ थी गए होनी थाऊ धोंदे हैं। जनाब पाँव धो के जैसे होने जुलते हैं शहर मुझे शार है के बिरयानी भी खा गिनी जाए बिरयानी चमन गया खंदे हैं जनाब बिरयानी आ गया अगर तुसा खाने का उस जनाब फैनली कटिंग वगैरह करवा गए तो हूँ मेरी तुसा लोग दसो क्या आँदी पी है ते वल वीडियो ही वास्ते निबड़ी के जल्दी आई जानी वजह है कि सैलाब सारे पास रोंदा पाए तो 9 लाख का रेला सारे दरिया गंदा पाए तो सारा दरिया 9 लाख नहीं जो करता जियो ते हूँ तुसा दुआ मंगो कि अस जानी वजह पाते पन अंदा पे ते जैनी वजह कने असा ट्रैक्टर सड़वा के ते बंधू दिवाण का इंतजाम करण का सोचने प्यूँ ते इंशाल्लाह ट्रैक्टर भी आवे तो वाला बंधू दिवानू दुआ मंगो इतना सैलाब आवे भी ना जान होनी गए वदन दरिया को देखण वो वाला में उन्हें कने पूछते हैं बिल्ली क्या दरिया की सूरत हाल है क्या नहीं ते वो आ वजन ते वाल उन्हें पूछते हैं दरिया ते जो गया हुए डियो दरिया का हाल किवें वे दरिया ते गई नाड़ी है जरी है अराई वाली सरींदी है जोई वाली भी सरींदी है ये बहु ही चाढ़े चे अल्लाह चंगाई करे सी उतो आदे पन बेली कोई नाड़ी दा दूजी नाड़ी है कुरी पई जरी वो बेली गंढा त्रुट गए कहीं आके जो तो सरकरा पे उनका कोई पता का नहीं कोई शाम दा लाजे तणी मजीद को पता लग सी लेकिन खतरा बरकरार है। अच्छा अब अल्लाह बचे सी अपने मड्डी सामान वगैरह चाहिए वेंदे पन दरिया दी डर कने लेकिन असा तो बैठे हैं हाली तक जनाब बहु ही परेशानी से क्योंकि सैलाब आने का बहु ही सबको खतरा है। तो आज की वीडियो का इतना ही करें एंड अगर तो सारी वीडियो अच्छी लगी है तो सारे चैनल को सब्सक्राइब करे सो तो वाल मिलसू नवी वीडियो नाल रोजाना की अपडेट तो दे देसूँ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।